Hello everyone. This is the lecture 2. Lecture 2 in Quam Foundation. I felt that few students were not able, are not aware of the basic concepts, so they asked me to develop two videos in which we can cover the Quant Foundation, that is paper 2 management, paper 2 first part, quantitative decision making, that's in the syllabus. So what I plan to do today, first as you have seen the syllabus, see what they mentioned. First thing, tabular, graphical, numerical methods, introduction to probability, right? So I will cover this basic part today, this one, and small thing like what is mean, median, mode, what is group data, what is standard deviation, and what is contingency table, what do you understand by mutually exclusive event, all those things. So I think that should help you. I have developed one more video, that is lecture 01 quant foundation. In that I have covered basic things like standard deviation, variance, covariance. So my view is that if you have seen lecture 01 and 02 of the quant foundation, and notwithstanding whatever your background is, for example, you're engineer, MBA, non-MBA, you would be able to study the QAM for management of the quant on the part. And in fact, once your quant foundation is strong, you can easily do the OM part. Because without doing QAM, at least basic things like standard deviation, a normal distribution, and exponential distribution, it's very difficult to understand operation management. Okay, so we will start. This is your syllabus. So first, let us see what kind of question UPSC has asked in probably. These are 2016 CSC 2016 question. Okay, A and B decide to meet between 3 and 4 p.m. but each of them should wait no longer than 10 minutes for the other. Determine the probability they meet. So see, it's a 2-mark question. Only 2-mark question, but to tell you very frankly, it's a difficult question. If the first time you are seeing this question, I don't think in examination scenario it's possible to solve this question. So this is one question from the probability part with the UPSC ask. See, when I say probability, probability have many things like binomial, continuous and discrete one, binomial. But I'm just talking here, I'm talking about the classical probability theorems. So problems. So this was the one problem. And second one, this problem. This came in 2013, CSC 2013. So what this problem say? The odds that A speak truth is 3/2. Odds that B speak the truth is 5/3. What is the percentage of cases that they are likely to contradict each other? For my question, first we will see both of these questions. Then we'll move forward. See what they're trying to say here. There are many ways of solving this question. One of the good ways is, for example, they are saying A and B decided to meet between 3 and 4. But each of them should wait no longer than 10 minutes for the other. Any suppose A came at the beginning of the day. Then how long A is going to wait? What time? 10 minutes? 1/6. Okay. Suppose there is a case when A and B come together, then what is the probability that they will meet? 1/6. Do you understand this part? Yes. Okay. Now, there might be a case that A came and waited for 10 minutes, and just when A was about to leave, B came.
Okay, so there are multiple cases. So and this is what you know. This is one of the way how you can approach the question. And second way is, can you see A can come, either of them can come first. Either A can come or B can come. So can I write this way? This thing. Yes, what happened? A and B decided to meet within here, but each of them should then wait no longer than 10 minutes. Nothing but the 10 minutes. And by 6 is 10 upon 60 is 10, right? So if you make the graph of this equation and find the area under the curve, that will also give your answer. And second way is, if you calculate probability of A union B, okay. Probability of how you know how the probability of A union B is given. I will tell you at the Venn diagram. Okay, I will use this minus probability of A intersection. If you want to know more about this diagram is nothing, simple Venn diagram. Okay, this is A, this is B. This area is called A intersection B. A intersection B. This full circle. Full means this full is called. This is called A union B. So you can see A union B. This area is equal to A plus B minus this thing. Okay. So this is the thing. Now you just start putting the numbers. Either you calculate this thing. Or you calculate this thing. Both are the same. Let me. So what is the probability of A? Probability, both have the equal probability. 1 by 6 for B. B also 1 by 6. Now here comes the probability of A intersection B. This thing I will tell you when we will discuss when two things are independent. When two things are independent. So we provide A intersection B is equal to probability of A into probability of B. This thing I will tell when and sometime when we will discuss. This is the intersection, okay, and this is your probability of A. So then how much it is? 1 by 6 into 1 by 6, that comes to be how much? If I solve it further, can I write it? 1 by 3 minus 1 by 36, that comes how much? 11 by 36. This was the answer. It is verified, and yes. Now if we know, so what is the question? The probability that they will meet. So the probability that they will meet is 11 by 36. So try to visualize this thing. Okay, what the 11 by, it is, can you see it is almost one third? Yes, almost one third. One way of visualizing this is, let me tell you how you can visualize this thing. Okay. Rather, I will delete this part. Now see this thing. Divided it into six parts. One, two, okay. So what I written? Now try to understand first what is A intersection B. Intersection, generally we say and 1 by 6 into 1 by 6. Now what I'm saying is the probability that they will meet is 11 by 36. This indirect
If suppose, just look at these three numbers, 1 by 6 plus 1 by 6 upon 1 by 3. What the 1 by 6 means? 1 by 6 means the time A will wait. If A has come exactly, if A came at this moment, at the starting of the time, and waited for 10 minutes, and B also came at the same moment, at the same time. So A came at, I am calling it T0, and B also came at time is equal to T0. So how long they are going to wait? So this is, what is the duration for which they will meet? That is, for 1 by 6 minutes they will meet. But there might be another case when what will happen? A came and A waited for 10 minutes, and as A is about to leave, then all of a sudden B came. Okay, so all of a sudden B came. So what is happening in the first case? In the first case, the chance, just let us assume that A and B always come together. Then what is the probability of their meeting? Their probability of meeting is 1 by 6 plus 1 by 6. Why? Because A is also waiting for 1 by 6 hour and B is also waiting. But now let us assume the second case, in which I am saying that A waited for 10 minutes, and as soon as A is about to leave, B came. Then what is the probability of their meeting? Their probability of meeting is 1 by 6. Okay, so I have taken two extreme cases. But in generally, what will happen? In generally, there will be many cases. Sometime, first of all, case as I mentioned, that A came and waited for 10 minutes, and B also came at the same time, and they were there for the 10 minutes. But sometimes, most of the time, what will happen? A came and A waited for 4 minutes, and then all of a sudden, B came. So in this way, there will be number of cases. So this thing indicate nothing but the average of all those. I know it's a little bit difficult to visualize, but this is the way you have to understand this problem. There are many solutions on website. Different, this question can be solved by 7-8 methods, but the simplest one is this one, because I'm thinking the simplest one, because it's a 2-marker, so you don't have much time. The second one, which I said, that you can make the graph of this thing, 1 by 6, you know how to make the graph, A minus B and B minus A, these two equations. This graph will be, equation, I think, as I can recall, it would be something like this, and this area again will be 11 by 36. So you please check at your end. So this is the way this problem has to be approached. Can you see this is a 2-marker question, but yes, difficult one. Okay. Now, coming to second problem. The second problem says, A speak the truth. Odd. When they say odd, that means probability of A. Either I can write it, probability of A is equal to 3 upon 5. That is nothing but 3 plus 2. And so this means A does not speak the truth is 2 upon 5. And then similarly, B speak the truth is 5 upon 8. And B does not speak the truth is 3 by 8. Okay. These two numbers. In what percentage of cases are they likely to contradict each other? Okay. Now when they are going to contradict each other? So it can happen when A is telling truth. And when I say and, this means condition wala thing, right? Intersection wala thing. So any A is also happening as well as B is also happening. How I can represent it by the Venn diagram? This way. This is my intersection B. So there are two cases of contradiction. What are those cases when A is telling truth and B is telling a lie? Lie I am indicating by dash, complement. Okay. Or A is telling a lie and B is, sorry,
and B is telling a truth. Both are the cases. Why I have used dot here in front of you? Because this is AND wala case. So as we will see, whenever two events are independent, so I can write it this way. So now to be more simpler, I should have written it this way. I should have written it A intersection this plus A dash, and then I should have converted it into. So whenever things are independent, the intersection, how do you write? Multiply, and you know these numbers, or you know all the four numbers, you will check them. So let me solve. What is the, I think you would be able to solve the answer, that's not a problem. Okay, but anyway, we will write the numbers. What is the number? Probability of A is how much? Probability of A, 3 by 5. Probability of B telling a lie is 3 by 8. Okay, then probability of A telling a lie is 2 by 5, and the probability of B telling a truth is 3 by 5. Just solve this equation, and you will get the answer. Okay, so these are the two questions which UPSC has asked from the classical conditioning problems. Since I've seen papers from 1995 till 2016, so these two problems come from 2013-2016. So there is a chance that now UPSC may ask more problems like this. So have you seen one thing? Both probability problems is very, very much related to Venn diagram. So, understanding of Venn diagram is very important. Venn diagram, I will tell you, although there is nothing in Venn diagram, let us, this is A, this is B. So this full, thing, I'm touching it all. Black, black wala area hai, that is indicated by union. Okay. Then only this blue color, this is indicated by intersection, and you know the universal rule, intersection B is equal to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. Okay, sometimes they ask what is complement. Complement is nothing simple. For example, okay, I will make a complement here. A, suppose this is there, right? This is my A, this is my B, this is my universal set. So anything which is not in A is my A complement. Just leaving aside A, everything will come into A complement. This is indicated by this thing. Okay. Then they ask mutually exclusive. So mutually exclusive means A is here, B is here. There is no intersection between them. So we can also indicate by probability of A intersection B is equal to 0. This is the condition of mutually exclusive, or indirectly or otherwise, you can write it also this way. Probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B. This is correct because in the universal that formula, we have just put this thing is equal to 0. Okay. So these are the basic things, but see, in the probability problems, there is nothing much, there is not many formulas. The more problems you practice, higher will be your confidence. So let us see some more problems or what we can do. Okay, now first we will discuss some small things, because you have seen in your syllabus it is given tabular graphical probability. So in statistics, you will encounter things like what is population, sample, and all those things. So population is a collection of all the elements we are studying, and about that we are trying to draw conclusion. For example, population is a global term. India is a number of males in India is also population, number of males in the city, the new Delhi is also population. It's large migrant population, so it's a global term. What happens, common population, you take out the time. And what you do, that's the idea that's
from the sample, you study a sample, and on the basis of characteristics, when I say characteristics, it means uska jo mean hai, median hai, mode hai, standard deviation hai. On the basis of the characteristics of a sample, you draw inference or conclusion about the parameter of a population. Parameter means jaise hum log characteristic sample ke liye bolte hain, isi tarah parameter population ke liye bolte hain. So why you do so? Because it's not possible for us to judge each and every element of population. It is not going to be economically viable. So that's why statistics come handy. Okay. So sample kya hai? Sample is a collection of some but not all elements of the population. Generally kya hota hai? Sampling should be random and representative. When I say random sampling, so you have to understand two things in random sampling. The probability of selecting each and every element is equal. Probability is equal for each and every sample. This is for random sampling. And similarly, all samples are independent. Independent. Okay, these two conditions are satisfied. So for example, this is a population. This is my population. So this is my population. There are many samples. So whether x1 x2, probability of each and every one is equal. Okay, fine. This is okay. Now then there is a thing called frequency. Okay, relative frequency model. Simple. For example, let me take a picture. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 4, 5. 1, 3, 4, 4. Okay, data, right? इसमें आपका one कितने time आ रहा है? 3 times. 2, 2 times. 3 भी 2 times. 4 भी 3 times. 5 भी 3 times. इसका frequency हो गया. This I meant for the discrete data. Discrete, when I use the word discrete, it means simple numbers, 1, 2, 3. When I say continuous, so class interval ki baat hoti hai. For example, kisi ka weight hai. Weight kya hota hai? Generally, aapka class interval ke form mein diya hai. Kyunki usme aap weight kisi ka 5.666 kg bhi ho, sorry, 50.666 kg bhi ho sakta hai. So ye class interval na chahte. So continuous and discrete two types के डेटा होते हैं. ओके, सो उसके बाद रिलेटिव फ्रीक्वेंसी. रिलेटिव फ्रीक्वेंसी बना सकते हो, आई थिंक. एक मैं आपको प्रॉब्लम दिखाता हूँ, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा. ओके, यस, ये देखिए, ये डेटा है, इसका क्लास इंटरवल है 2 से 2 point, उसके बीच में इतना इतना फ्रीक्वेंसी. व्हाट इट मीन? ओके, लेट अस सी दिस नंबर 3.8 to 4.3, फ्रीक्वेंसी 8. इट मीन्स 3.8 से 4.3 के में कोई भी एलिमेंट है, वो 8 times आ रहा है. अब आपके माइंड में ये चीज स्ट्राइक करना चाहिए कि सी नाउ 3.8 भी 8 times आ सकता है, या 4.3 भी 8 times आ सकता है. यानी इसको मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ, यानी इस 3.8 एंड 4.3 के में देयर मिलियंस एंड बिलियंस ऑफ नंबर, उसमें से कोई भी, यानी इसमें से इस क्लास इंटरवल में आपको कोई 8 number सेलेक्ट करना है. That because इसकी frequency 8 है, लेकिन वो 8 times 3.8 भी आ सकता है या 4.3 भी आ सकता है. So we don't know what kind of data it is. But generally there is an assumption in statistics. What we assume that the probability that the distribution of numbers in a class interval is uniform. What I mean to say, 3.8 and 4.3 के बीच में जितने भी numbers हैं, उनके आने की प्रोबेबिलिटी इक्वल है. ओके, ये दिस थिंग, इसका क्या इंप्लीकेशन है, दैट वी विल टेक फ्यू न्यूमेरिकल, तो आपको समझ आएगा. ओके, तो कैन यू सी, ये फ्रीक्वेंसी था, इसका टोटल सम 20 हो गया. रिलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या होगा? 1/20, राइट, 0, ये 0, राइट. सो इस तरह इसका ये कैलकुलेट हो जाएगा. इट्स वेरी सिंपल, दिस इज द कॉन्सेप्ट कॉल्ड म्यूचुअली एक्सक्लूसिव. क्या मतलब है? क्लास इंटरवल, फॉर एग्जाम्पल 1 to 4, ये 5 to 8, तो देयर इज नो ओवरलैप. ये जनरली किसके लिए होगा? डिस्क्रीट डेटा के लिए. फॉर एग्जांपल यहां पे नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, यानी ओवरलैपिंग, तो जनरली उसके लिए होता है कंटिन्यूएशन. ओके, फॉर एग्जांपल
ये भी नॉन एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन निकाला है, कैन यू सी, ये इसके रिलेटिव फ्रीक्वेंसीज थे, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन कैसे, रिलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन सिंपली डिवाइड करते जाइए 5 को 100 से, इसको बोलते हैं क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, एंड दिस गिव्स यू रिलेटिव फ्रीक्वेंसी। ओके, इसको मैं सिंपल ऐसे भी लिख सकता था 5/100, 8/100, कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके, देन ओपन क्लास, ओपन एंडेड क्लास होते हैं, ओपन एंडेड क्लास राइट, व्हेन इट अलाउड ईदर द अपर और द यू नो अपर एंड द लोअर लिमिट्स टू बी काउंटलेस। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, 72 प्लस एंड ओल्डर, सो इट्स एन ओपन एंडेड। ओके, देन डिस्क्रीट क्लास, डिस्क्रीट आई हैव डिस्कस्ड, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कंटिन्यूस डेटा एंड डिस्क्रीट डेटा ये आप देख लीजिएगा, वैसे ऑलरेडी डिस्कस विद यू, कंटिन्यूस डेटा क्या होता है राइट, दैट इज दे प्रोग्रेस फ्रॉम वन क्लास टू नेक्स्ट विदाउट ए ब्रेक। ओके, सो आई थिंक दिस इज वेरी सिंपल। ओके, हिस्टोग्राम, हिस्टोग्राम सिंपल कुछ नहीं होता, मैं आपको बता देता हूँ कि हिस्टोग्राम क्या है। फॉर एग्जाम्पल आपका कोई डेटा था एक्स, क्लास इंटरवल, मैं इसको प्लॉट कर रहा हूँ सिंपल राइट, बार का हिस्टोग्राम में आपको एक चीज याद रखना, क्या होता है फ्रीक्वेंसी यहाँ पे लिखना है, दूसरा चीज एरिया ऑफ द हिस्टोग्राम, एरिया ऑफ द हिस्टोग्राम टू द फ्रीक्वेंसी, एरिया इज आल्सो प्रोपोर्शनल टू द फ्रीक्वेंसी। यस, सी ये विड्थ होते हैं, इसको बोलते हैं विड्थ, विद दिस विड्थ दोनों आप एरिया कैसे निकालोगे, तो फिर इसका बात करते हैं सिंपल, इसका बेस इनटू हाइट, ये तो एरिया हो गया इस रेक्टेंगल का, तो इफ इज विड्थ यदि सबके इक्वल है, दिस इज कॉल्ड विड्थ, या अपने हमारे हमारे वाले केस में 10-10 है राइट सबके, तो और फ्रीक्वेंसी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी ये हाइट होती है, विड्थ हाइट, इसका जो हाइट है ये फ्रीक्वेंसी कहलाती है, सो एरिया विल बी इक्वल टू फ्रीक्वेंसी, सो इन हिस्टोग्राम योर विड्थ शुड ऑलवेज बी इक्वल, अदरवाइज इट्स अ वी कॉल इट दैट इज नॉट अ वैलिड हिस्टोग्राम। ओके, नाउ वी विल सी मोर प्रॉब्लम्स। ओजाइव, ओजाइव इज अनदर इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट, ये सिंपल क्या, अपने अपने फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन तो आपने देख लिया है, तो सिंपल इसके दो नाम होते हैं, एक को क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं या ओजाइव भी बोलते हैं। ओके, इट एनेबल्स अस टू सी हाउ मेनी ऑब्जर्वेशन लाई अबव और बिलो सर्टेन वैल्यूज रेदर देन मेयरली रिकॉर्डिंग द नंबर ऑफ एंड, व्हाट इट मीन टू से, ओके आई विल शो यू, उससे आपको समझ में आएगा कि इसका मतलब क्या है। ओके, दिस इज द ओजाइव, ओके सी यहाँ पे इन्होंने वैल्यूज प्लॉट किए हैं 15.5, यस, सो यहाँ पे क्या हो रहा है 15.2 से लेस कोई भी वैल्यू नहीं है, तो ऑलमोस्ट 0% हो गया राइट, ये परसेंटेज इंडिकेट कर रहा है, यहाँ पे जैसे जैसे वैल्यू बढ़ा सो
इतना परसेंटेज वैल्यू 15.5 से कम है, 15.8 से कम इतना है, 16.1 से लेस वैल्यू कितना है इतना, तो दिस वे इट विल कीप ऑन मूविंग जब तक कि आपका 100% कवर नहीं हो जाता है. तो दैट इज द आइडिया बिहाइंड द मोजैक. सिंपल कुछ नहीं है इसमें, आपको रिलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन बनाना होता है, वो आप बना लोगे. आई नेवर आस्क दिस क्वेश्चन. ओके देखिए इसमें ये लेस देन इतना दिया है. ओके ओके व्हाट इज हैपनिंग हियर, लेस देन 15 कुछ नहीं था जैसे हमने देखा ऊपर. क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन लेस देन 15 कितना हो गया, इतना हो गया 2, इससे लेस इतना हो गया, राइट. अब एक चीज और नोटिस करो, इन सबको आप ऐड करोगे तो कितना आना चाहिए. सी दिस इज योर 30 एंड दिस इज योर 51. ओके दिस इज योर 25. ओके दिस 2, दिस इज 100. ओके यानी आपने पूरा आइडिया कवर कर लिया. तो व्हाट इट मीन, सी नाउ व्हाट इट इज सेइंग कि 15.2 से लेस is 0%, 15.5 से less is 7%, and this way, and by 17 you cover 100%. Okay, so I think it's very simple. You will be able to do, not a problem. Now let us see. Okay, now central tendency. Now to measure the central tendency, there are many ways to measure the central tendency. See, आप किसी को बोलते हो कि central tendency का मतलब क्या है? Simple words में, मान लीजिए कोई, it's an object, right? ये है, और या maybe का, तो उसका, for example, ring है. Ring का आपको निकलना है midpoint. सब जानते हो, उसके center में होता है, right? इसी तरह एक rod है, उसका बीच में होगा. तो जो भी डेटा दिया है उसको आपको एक पॉइंट बताना है कि उसका मीन ये कहाँ लाई कर रहा है, मोड कहाँ लाई कर रहा है, मीडियन. तो सेंट्रल टेंडेंसी करने के बहुत सारे वेज हैं, जिसमें मीन, मीडियन, मोड ये 3 कॉमनली यूज मेथड्स हैं. एंड इन फ्रॉम फॉर यूपीएससी पर्सपेक्टिव मीन, मीडियन, मोड, ऑल 3 ऑफ देम आर इम्पोर्टेंट. मीन, मीडियन एंड मोड क्या होता है, दैट वी विल डिस्कस. ओके now central tendency is the middle point of a distribution. okay middle point okay see aap ye dekho ye do curve hai, curve abc, simple kuch nahi hai isme. aap kya kar rahe ho, is curve ko bhi aap dekho, to values plot kar rahe ho. on this axis you are plotting the value and this height indicates frequency, yani kitna pa. for example this is 50 and this point is 60, so means number of element who are 50 are more than the number of element which has a value of 60. So ye simple indicate karta hai aapki frequency ko, aur ye pura area jo area under the curve one hota hai. normal distribution wagera mein we will see this thing. okay dispersion kya hai, dispersion simple kya hota hai, spread of the data in the distribution. what I mean to say, for example mera range kitna hai, now range measures of central tendency. skewness simple आपको बता देता हूँ, there are 2 types of skewness. okay now आपको दो चीज पता होना चाहिए, kurtosis and skewness. kurtosis simple means कहते हैं कि उसका कितना closely clustered है. what I mean to say, मान लीजिए आपका mean है, ये mean 50 है और ये एक graph है, और मैं यहाँ पे एक और graph बना देता हूँ इसी तरह. तो व्हाट इट मीन, और दोनों का
ब्लैक एंड रेड दोनों ग्राफ में एरिया अंडर द ग्राफ दोनों में वन है. तो लेकिन इस वाले केस में क्या हो रहा है, रेड वाले में मीन के क्लोज ज्यादा एरिया कवर्ड हो रहा है. कैन यू सी, सो दिस हैज हाई कोर्टोसिस. ये जो हाइट है इट हैज हाई. सो एक तो कांसेप्ट है कोर्टोसिस का जो फार्मूला होता है दैट वी विल सी, दैट इज अ दैट इज एक्सप्रेस्ड इन टू द पावर x x माइनस म्यू की पावर 4. लेकिन अभी मैं आपको विल नॉट डिस्कस ऑल दोस थिंग्स. सेकंड थिंग इज स्क्यूनेस. कर्व स्क्यू माइट बी राइट स्क्यूड लेफ्ट स्क्यूड. इसमें एस्पिरेंट भूल जाते हैं कि यानी कभी राइट है कब लेफ्ट है. आप सिंपल एक याद रखो, जिस साइड भी टेल होता है उधर साइड स्क्यूनेस होता है. फॉर एग्जांपल ये इसका टेल किधर है, राइट हैंड साइड है, तो इट्स ए राइट स्क्यूड ग्राफ. इसका टेल किधर है, लेफ्ट हैंड साइड है, तो लेफ्ट स्क्यूड ग्राफ. ओके, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, राइट वाले में आपका मैक्सिमम एरिया किधर का हो रहा है. ओके, अभी 2016 में सॉरी 17 में दे आस्क्ड वन क्वेश्चन. Brilliant, I think they asked one question. So I think this was the question. Now what is happening? This is left is cube and this is the right is cube. आपने जैसे देखा कि okay, मैंने आपको ये नहीं बताया what is mean, median and mode. पहले आप ये देख लीजिए. Mean simply कुछ नहीं है, average है. जो हम लोग average निकालते हैं उसको mean बोलते हैं. इसको हम लोग इससे भी indicate करते हैं. Population के लिए इससे भी indicate करते हैं. या एक्सपेक्टेड वैल्यू भी बोलते हैं, राइट. तो ऑल दीज आर मीन्स. सिंपल जो एवरेज निकालते थे आप क्लास में 1, 2, 3, 4, 5, इसका एवरेज 3 हो गया, तो दिस इज अ मीन. दूसरा क्या, दूसरी तरीके से आप मीन कैसे निकाल सकते हैं, मान लीजिए आपको प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है x 1, 2, 3, 4, 5 ये नंबर्स हैं और इसका प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है हर एक का 0.1, 0.3, 0.1, 0.2, राइट. इसमें कभी कभी क्या हो सकता था, आपको कभी कभी क्लास इंटरवल के फॉर्म में भी देखते हैं उसमें मीन निकालने के लिए क्लास इंटरवल. व्हाट आई मीन टू से, यदि मान लीजिए इस तरह दिया हुआ है 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40. ये इसका वैल्यूज है और इसकी प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है, राइट. सम प्रोबेबिलिटी 0.1, 0.3, 0.3 एंड 0.3. ओके, तो आप इसे कैसे निकालोगे, तो आपको क्या देखना है, यू हैव टू टेक द मिड पॉइंट. मिड पॉइंट लेना है इसका. तो इसका मिड पॉइंट हो गया 5, इसका 15, इसका 25, इसका 35. Then इन सब नंबर्स की मल्टीप्लाई कर दीजिएगा. व्हाट आई मीन टू से, 0.1 into 5 plus 0.3 into 15 like that till 0.3 into 35, जो भी नंबर आएगा वो आपका मीन हो जाएगा. तो नाउ यू नो व्हाट इज मीन. मीडियन क्या होता है, सिंपल जो भी नंबर है उसको आप असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कीजिए. जो बीच वाला है दैट इज कॉल्ड, फॉर एग्जाम्पल यदि 5 नंबर, तो बीच वाला जो नंबर होगा आपका मीडियन हो गया. नंबर इवन होते हैं यानी 6 7 होते हैं तो आपको दो नंबर का देना पड़ेगा. फॉर एग्जांपल हियर 8 नंबर्स हैं तो बीच के दो वाले आपका मीडियन होगा. सिंपल डिसेंडिंग ऑर्डर में मोड क्या होता है, मोड क्या होता है, सिंपल सीक्वेंस. फॉर एग्जांपल अभी इस प्रोग्राम में देखा था, हमने ये प्रोग्राम बनाया था, राइट. तो ओके, तो दिस इज माय मोड. मैं किस का सीक्वेंस है वो तो हमेशा मोड ही होगा. कैन यू सी दिस वन, दिस इज मोड, दिस इज मोड. अब क्या हो रहा है, आपका मीन इधर लाइक कर रहा है. तो क्योंकि आपका मैक्सिमम डेटा तो जब ग्राफ यदि आपका लेफ्ट स्क्यूड है, सो आपका मैक्सिमम आपका मीन थोड़ा इधर लाई करेगा, राइट. मीन आपका यहाँ पे लाई करेगा लेफ्ट स्क्यूड में. सो दिस इज योर मीन. मीडियन दोनों के बीच में लाई करेगा. मीडियन आई एम इंडिकेटिंग बाय दिस नंबर. ओके, और ये आपका ब्लैक वाला मोड होगा. ब्लैक इज मोड, ओके. ब्लू इज मीडियन and red is your mean. Okay.
रेड इज योर मीन, ये आपका लेफ्ट स्क्यूट के लिए, राइट स्क्यूट के लिए जस्ट अपोजिट हो गया, जस्ट थिंग टू अंडरस्टैंड। एंड डाइट का क्वेश्चन ही है गाइस पे, बट यू मस्ट हैव द अंडरस्टैंडिंग। ओके नाउ कैलकुलेटिंग द मीन ऑफ द ग्रुप डेटा। ओके मैंने इनफैक्ट आपके साथ डिस्कस कर ही लिया ये, आप ये पढ़ लीजिएगा, आई विल सी, जस्ट एक न्यूमेरिकल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये आपको डेटा दिया हुआ है, ये क्लास इंटरवल्स है, आप देखो 0 से 49.99, 50 से ये, ओके okay? और ये सबका फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कितना हो गया 600। अब आपको क्या निकालना है, मीन निकालना है। तो सिंपल क्या है, आप सबसे पहले प्रोबेबिलिटी निकालोगे या रिलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो किस तरह निकालोगे रिलेटिव फ्रीक्वेंसी, पहले वाले का कितना हो जाएगा, इस वाले नंबर का 78 का 78 अपॉन 600, सिमिलरली इस नंबर का 13 अपॉन 600। आप इसको यदि उसमें भी लिख सकते हो डेसिमल टर्म्स में, तो वो प्रोबेबिलिटीज होता है, आप उस तरह लिख लो। तो लेट्स सी व्हाट दे हैव डन। ओके मिड पॉइंट तो आपको लेना ही पड़ेगा, तब जैसे मैंने बताया था जब भी क्लास इंटरवल में होता है तो उसका मिड पॉइंट लेते हैं। 0 से 50 है तो इसके इसमें कितना हो गया 25, 75, इस तरह सबका मिड पॉइंट आपने ले लिया। उसके बाद हर एक मिड पॉइंट को आप क्या मल्टी कर रहे हो आप। अच्छा इन्होंने क्या करा है, इन्होंने ओके आप किसी भी मेथड से कर सकते हो, इन्होंने मिड पॉइंट को डायरेक्ट फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई करके फिर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी से डिवाइड कर रहे हैं। व्हाट दे हैव डन, मिड पॉइंट इनटू फ्रीक्वेंसी, राइट। फिर ये आप क्या करेंगे इस तरह 75 × 123 करेंगे, राइट। दिस वे इट विल कीप ऑन, लास्ट का नंबर होगा 475 × इसका फ्रीक्वेंसी, और इस सबको डिवाइड कर देंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी 600 से, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी 600 से इसको डिवाइड कर देंगे। ओके लेकिन वो सेम ही है, क्योंकि आप देखो ना 78 अपॉन 600 हर एक का डिनोमिनेटर में आ जाएगा ना, 70 इसके डिनोमिनेटर में 78 600 आएगा इसके में आएगा, तो ये क्या है, ये आपको एक रिलेटिव फ्रीक्वेंसी तो आ गया। ओके सो दिस वे इट्स वेरी सिंपल, इस पे क्वेश्चन बन सकता है, दे मे आस्क 2015 में जो न्यूमेरिकल था उसमें इसका एप्लीकेशन था। मीडियन जैसे मैंने आपको बताया, आप क्या करते हो मिड पॉइंट ले लेते हो ऑड नंबर ऑफ, ठीक है ओके इसी तरह 8 नंबर्स हैं तो 4.5th एलिमेंट, इफ द नंबर ऑफ एलिमेंट इज आर 8 देन यू विल टेक द 4.5th एलिमेंट, दैट मींस एवरेज बिटवीन द 4 एंड 5 दोनों को लेके उसका एवरेज निकालोगे। ओके सम टाइम दे आस्क यू सम टाइम कि कौन सा सेंटर ऑफ टेंडेंसी बेटर है, मीन मीडियन मोड, इट डिपेंड अपॉन द डेटा, यानी कभी मीन अच्छा एक्सप्रेस करता है कभी मीडियन अच्छा एक्सप्रेस करता है, राइट। फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूं, 10 10 10 10 इस डेटा का मीन भी इक्वल है, मीडियन भी इक्वल है और मोड भी इक्वल है। मीन क्या है इसका, 10 है, मीन इज इक्वल टू 10। मीन क्या है 10 है, मीडियन आप देखो कितना आएगा, पर इन दोनों का आप एवरेज लोगे वो भी कितना आएगा 10 ही आएगा। अब मोड क्या आएगा, हर एक इक्वल फ्रीक्वेंसी है तो वो भी 10 ही आएगा। आपको ध्यान रखना है मोड मोड में भी फ्रीक्वेंसी भी होती है, फॉर एग्जांपल हर एक एलिमेंट की फ्रीक्वेंसी 1 है तो मोड इज नॉट 1, मोड इज इक्वल वो वैल्यू जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है, इसमें सबसे इक्वल है तो 10 हो गया। ओके तो इस केस में आपको क्या दिख रहा है, तीनों ऑल ऑफ द three of them are good, you can use any of them for central tendency measure. Now let us assume this data 1, 2, 3, 500, 600 and 1 lakh. okay ab main mean leta hu, main mean leta hu to kuch aap dekho aap 1 lakh hai right, 1 lakh 1 ऑलमोस्ट 1,01,106 हुआ, ठीक है 1,01,000, तो आप उसको किससे डिवाइड करोगे, 6 से डिवाइड करोगे, तो ये ऑलमोस्ट मैं 1,00,006 ही ले लेता हूँ, बाकी सब नंबर तो छोटे हो गए। ओके सो आप ये देखो ये एक नंबर आएगा मीन के लिए, दिस इज योर मीन। अब आप क्या लेते हो, मान ली सपोज यू आर टेकिंग मीडियम, मीडियन लोगों के तो आप इन दोनों का एवरेज निकालोगे, इन दोनों का एवरेज कितना आएगा भाई आपका 250, 1.5 आ गया मीडियन,
मोड, मोड तो सबका इक्वल है, तो मोड में आप कोई भी ले सकते हो. तो आप कौन सा नंबर ले, फॉर एग्जाम्पल आपने वन ले लिया, मोड में वन ले लिया. तो कैन यू सी, अब आपको डिपेंड करता है कि आपका क्या रिक्वायरमेंट है डेटा से. तो मीन अलग वैल्यू दे रहा है, मोड अलग दे रहा है, मीडियन अलग दे रहा है, मीडियन अलग है, मोड अलग है. सो इट ऑल डिपेंड अपॉन द डेटा, किस तरह का डेटा है, क्या है जो कि इसको रिप्रेजेंट करेगा. फॉर एग्जाम्पल हमारे केस में तीनों में से कोई भी अच्छा रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है डेटा को. ओके, दिस इज डन. ओके, नाउ क्वेश्चन बनता है कैलकुलेटिंग द मीडियन फ्रॉम द ग्रुप डेटा एंड द मोड फ्रॉम. दिस क्वेश्चन इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम द यूपीएससी पर्सपेक्टिव. दिस क्वेश्चन दे हैव आस्क्ड. फर्स्ट आई विल शो यू द क्वेश्चन विद दे आस्क्ड एंड देन वी विल डिस्कस. ओके, दिस वाज द क्वेश्चन दे आस्क्ड इन CSC 2012. And let us read this question. What they say? In an education institution, the stipend expended by the student in the first year of 2 year are used, you know, 2 year postgraduate program are used to decide the amount of financial aid to be given to the student in the second year of the program. Okay. आपने जितना stipend earn किया उसके basis पे आपका stipend financial aid आपको डिसाइड होगा. ठीक है, तो ये आपके इन्होंने स्टाइपेंड की दिखा हुआ है और ये नंबर ऑफ स्टूडेंट इतना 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 है. ओके, देन दे आर आस्किंग व्हाट इज द मोड वैल्यू ऑफ द स्टाइपेंड अर्न्ड. अब आपके मोड वैल्यू, अब देखिए आपको पता है कि मोड वैल्यू भी सिंपल डिस्क्रीट डेटा होता है. तो आप देखते जिसकी भी सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है वो मोड. लेकिन यहाँ पे क्या है, क्लास इंटरवल है, ग्रुप डेटा है, वी कॉल इट ग्रुप डेटा. तो उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है. उसमें आपको ग्रुप डेटा में कैसे निकलते हैं, दैट आई विल टेल यू कि हाउ टू कैलकुलेट द मोड वैल्यू इन द ग्रुप डेटा. उसके बाद मोड वैल्यू, देन सिमिलरली वी विल डिस्कस अबाउट द मीडियन. ओके, नाउ लेट अस फर्स्ट सी द फॉर्मूला. व्हाट इज द मोड वैल्यू फॉर्मूला, फिर मैं आपको बताऊं कि इसका हाउ टू इंटरप्रेट इट. दिस इज द फॉर्मूला. व्हाट इट सेज, टू कैलकुलेट द मोड वैल्यू यू मस्ट नो द लोअर लिमिट ऑफ द मॉडल क्लास. ओके, ठीक है. डी वन इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ, देन कैन यू सी डी वन अपॉन डी वन प्लस डी टू. डी वन इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द मॉडल क्लास माइनस द फ्रीक्वेंसी क्लास डायरेक्टली बिलो इट. ओके, एंड डू D2 is the frequency of the model class minus the frequency of the class directly above it, and W is the class model class. See, थोड़ा सा confusing लग रहा है, लेकिन अब what I will do, एक diagram बनाते हैं, उससे आपको clear हो जाएगा. Suppose कीजिए आपने data को plot किया. ये आपका डेटा है, तो आपको पता है कि ये ना दिस क्लास इंटरवल डेटा, राइट. ये फ्रीक्वेंसी और जो भी एक्स की वैल्यू यहाँ पे, फॉर एग्जांपल आई एम जस्ट प्लॉटिंग द नंबर 0 to 100, 100 to 200, 300, 400, 500 एंड 600. अब मैं सबकी फ्रीक्वेंसी लिख देता हूँ यहाँ पे. इसकी फ्रीक्वेंसी फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ 10, इसकी 20, इसका फ्रीक्वेंसी हो गया जिसका सबसे, इसका फ्रीक्वेंसी 20 एंड जिसका मोड वैल्यू दैट वी विल टेक से 30 ले लेते हैं. इसको हम ले लेते हैं 15, इसको 8 और इसको 2. ओके, नाउ आई हैव टू कैलकुलेट द मोड वैल्यू. अब तो यदि आपको कुछ भी नहीं पता है, आपको सिंपल क्या बोलोगे, आपको इतना तो आइडिया है कि मोड वैल्यू का होता है इसकी सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है, तो वो डेटा कहीं ना कहीं इसके बीच में तो लाइक करना चाहिए. किसके बीच में, 200-300 के बीच में लाइक करेगा. लेकिन वो एग्जैक्टली नंबर क्या होगा वो हमें नहीं पता है. वही इस क्वेश्चन में पूछा है कि हाउ टू फाइंड दैट नंबर. To find that number, उसके लिए आपको क्या करना है, तो वही उन्होंने फॉर्मूले बताया था. What they mentioned, to get that number, what you have to do, mode value इससे आप निकालोगे.
लोअर लिमिट यानी आपने एक बार आइडेंटिफाई कर लिया मेरा इस क्लास सेंटर में होगा, तो उसके जो भी लोअर लिमिट है, द लोअर लिमिट हमारे केस में क्या हो गया 200 हो गया, ओके प्लस उन्होंने लिखा था डी वन अपॉन डी वन प्लस डी टू। डी वन क्या है यहाँ पे, जहाँ पे आपका वेयर यू आर अज्यूमिंग दैट योर मोड वैल्यू शुड बी, उसका जो फ्रीक्वेंसी है उससे जो प्रीवियस वाला जो क्लास इंटरवल है उसके फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस। सो इफ आई टू रिप्रेजेंट इट बाय द डिस्टेंस, तो डिफरेंस क्या होगा, ये तो होगा, तो दिस डिस्टेंस इज डी वन। सिमिलरली यदि आपको कैलकुलेट करना है डी टू, यानी डी टू का मतलब क्या, तो जो भी आपकी हायर फ्रीक्वेंसी उससे नेक्स्ट वाली क्लास में क्लास इंटरवल का डिफरेंस, दिस इज डी टू। तो आपको सिंपल क्या करना है, आपको डी वन अपॉन डी वन प्लस डी टू इंटू डब्लू। डब्लू क्या है, क्लास विड्थ है, क्लास विड्थ है। अब आपके दिमाग में आएगा कि ये फॉर्मूला है कैसे, सी अब आप इसको ड्राइव करना है वो तो अगेन आई थिंक दैट शुड नॉट बी द, लेकिन मैं आपको विजुलाइज करा देता हूँ एक्चुअली है क्या चीज। आप ऐसा करो, इस पॉइंट को इससे कनेक्ट करो और इस पॉइंट को वन सेकेंड इससे कनेक्ट करो। कैन यू सी दी टू ग्रीन लाइन्स आर इंटरसेक्टिंग एट वन प्लेस, और जहां भी वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं उस पॉइंट से आप ये वैल्यू रीड कर लो, जो भी वैल्यू यहां पर आ रही है वही आपका मोड वैल्यू है। यानी आपको मोड वैल्यू बताना था वो, और इस वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए ये फॉर्मूला आप देख लो कैसे कन्वेंशन, कैसे जैसे एल नॉट है, तो एल नॉट तो यहाँ से स्टार्ट होगा, ये वाला पॉइंट है, सो यू हैव टू ट्रेवल सम डिस्टेंस, सम व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट द सम डिस्टेंस, दैट इज येलो वाला इज द सम डिस्टेंस, राइट, ओके यहाँ पे आपकी वैल्यू है और यहाँ से, तो जो येलो वाला डिस्टेंस है वो आपका इस पॉइंट से दिया जाता है, एंड दैट अगेन इज मोर कन्विंसिंग, क्योंकि डब्ल्यू क्या है, डब्ल्यू तो आपका पूरा विड्थ हो गया, जो 200 और 300 के बीच का जो डिस्टेंस है, दैट ब्लैक वाला डिस्टेंस, दैट इज योर डब्ल्यू, उसका कुछ पार्ट, उसका सम रेशियो इज येलो लाइन, ओके, तो आप कैसे निकालोगे, वो रेशियो क्या है, सिंपल डी वन अपॉन डी वन प्लस डी, ओके, तो आपको क्या दिमाग में रहना चाहिए, व्हेनेवर यू हैव टू कैलकुलेट द मोड वैल्यू क्या करोगे आप, सिंपल पहले तो प्लॉट कर लो, फिर आप देखो मोड वैल्यू कहाँ पे लाई करी, क्लास इंटरवल आइडेंटिफाई करो, उसका लोअर लिमिट लो, ठीक है, फिर उसकी फ्रीक्वेंसी से पहला वाला क्लास इंटरवल का फ्रीक्वेंसी माइनस करो और उसी फ्रीक्वेंसी से नेक्स्ट वाला माइनस करो, ठीक है, और हमेशा ये चीज नंबर पॉजिटिव है क्योंकि आपको मालूम है मोड वैल्यू की फ्रीक्वेंसी हमेशा ज्यादा होती है, और उसका रेशियो निकाल लो डी वन अपॉन डी प्लस टू और उसको क्लास विड्थ से मल्टीप्लाई कर दो, वो आपका हो गया। तो दिस इज द वे यू हैव टू अंडरस्टैंड, ओके, नाउ वी विल सी द यूपीएससी क्वेश्चन, ओके, ओके, नाउ से ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, व्हाट इज द मोड वैल्यू, तो आपको पता है मोड वैल्यू भाई, आप इसको प्लॉट करोगे ये सब क्या है, ये तो फ्रीक्वेंसी है ना, नंबर ऑफ स्टूडेंट फ्रीक्वेंसी हो गया, तो आपको इतना तो आइडिया लगेगा कि मोड वैल्यू यहाँ पे लाई करेगा, ओके, इसका क्लास इंटरवल सॉरी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है, यदि मुझे इफ आई हैव टू राइट आंसर इन वन लाइन, तो व्हाट आई विल राइट, मोड वैल्यू कितना होगा मेरा, लोअर लिमिट कितना हो गया इस क्लास इंटरवल का, 1 लाख प्लस, नाउ आई हैव टू कैलकुलेट डी वन अपॉन वही डी वन अपॉन डी वन प्लस डी टू, ओके, सम बुक्स इंडिकेटेड बाई एफ नॉट अपॉन एफ वन प्लस एफ टू, वो एक ही चीज है, एफ नॉट यहाँ पे फ्रीक्वेंसी हो गया क्लास इंटरवल जिसका की फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम है, और ये F1 F2 डिफरेंस हो गया पहले एंड बाद वाला का क्लास इंटरवल का, सो व्हाट यू हैव टू डू, क्लास विड्थ कितना है इसका, आई एम अज्यूमिंग फॉर दैट 50,000 बोल देते हैं इसको, क्योंकि 49,999 है ना, तो इसको अप्रोक्सीमेटली 50,000 बोल देते हैं, और नाउ आई हैव टू कैलकुलेट डी वन अपॉन डी वन कितना हो गया, डी वन कुछ नहीं है, डिफरेंस बिटवीन द इसका फ्रीक्वेंसी एंड उस दोनों का फ्रीक्वेंसी, तो हमारे केस में कितना है 96 अपॉन अगेन 96 प्लस डी टू क्या होता है इन दोनों फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस, तो दैट इज 104, कैन यू सी कितना सिंपल वन लाइन में हो गया, इट्स अ वन लाइन क्वेश्चन ओनली, इफ यू नो द थिंग्स एक लाइन से ज्यादा आपको नहीं लगना चाहिए, ओके, यदि आपको सर ग्राफ बनाना था
यू कैन आल्सो मेक ग्राफ, प्लॉट कर दीजिएगा 0 से लेके 49 के बीच में कितना डिस्टेंस, 231 है राइट, फिर 50,000 से लेके 1 लाख के बीच में फ्रीक्वेंसी 304 है, इस तरह आप प्लॉट करते चले जाओगे राइट। ओके नाउ द सेकंड व्हाट दे आर सेइंग, ये तो आपका हो गया, व्हाट इज द मोर वैल्यू ऑफ द स्टाइपेंड, इफ द फाइनेंशियल एड इज दोस हु अर्न स्टाइपेंड अर्निंग एट लीस्ट 70 at least 10% lower than the mode value, how many applicants qualify? भाई आपने यह बोल रहे कि जो financial aid उन्हीं लोगों को मिलेगा जिसका कि mode value से 10% कम हो at least. So mode value कितना आएगा? 1 lakh और 1 lakh 49,000 के इतना आएगा? I don't remember the number, but let us assume कि वो value 1 lakh 20,000 आया. आप एक बार चेक कर लीजिएगा उससे नहीं, लेकिन हम अज्यूम करें कितना है मोड वैल्यू, सिंपल 1 lakh into रेशियो से मल्टीप्लाई करके. ओके नाउ वो क्या बोल रहे हैं कि एटलीस्ट 10% लोअर देन द, तो इसका 10% और कम कीजिए इससे, वन ये कितना हो गया इसका 10% 12 तो 1 lakh 8,000. तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जिनको भी 1 lakh 8,000 तक मिला हुआ है ना स्टाइपेंड अर्न हुआ है, उससे ही कम वाले लोगों को फाइनेंशियल एड मिलेगा. तो अब आपका क्या ऑब्जेक्टिव है कि 1 lakh 8,000 से कितने लोग कम हैं उनको आइडेंटिफाई करना है. तो देखिए क्वेश्चन में सिंपल भाई, ये तो सारे के सारे आ जाएंगे 231, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस वाले में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है 304 क्योंकि यहाँ भी 1 lakh से कम है. अब प्रॉब्लम आएगी इस वाले क्लास इंटरवल में, किसमें, इस वाले क्लास इंटरवल में आपको आइडेंटिफाई करना है हाउ मेनी पीपल आर लेस देन 1 lakh 8,000. तो वो सिंपल है, सी इसमें क्या है, 50,000 है राइट, 50,000 के लिए कितने में कितने लोग हैं, 400, 50,000 में है क्योंकि इस क्लास इंटरवल में 400 पे स्टूडेंट डिवाइडेड है. ओके तो ये सिंपल यूनिटी मेथड है, आपको किसके लिए निकालना है, 8,000 के लिए निकालना है. और जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि वी अज्यूम दैट द डेटा इन द क्लास इंटरवल इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, तभी हम यहाँ पे यूनिटी मेथड लगा सकते हैं कि 50,000 में इतना, 8,000 के लिए कितना. तो सिंपल क्या हो जाएगा, 8/50 × 400, इतने नंबर ऑफ स्टूडेंट विल मोर बी एलिजिबल फॉर फाइनेंशियल एड. तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितना हो जाएगा, 231 + 304 + this number. ओके सो व्हाट एवर इट इज, आप इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा. द सॉल्यूशन आई हैव ऑलरेडी प्रोवाइडेड इन द गूगल ग्रुप, यू कैन सी. And that's the way. Okay, let's see more problems. Okay, ये data है, इसमें इन्होंने शायद कुछ what they have done here. Okay, इन्होंने तो direct number ले लिया है, ये नंबर इनके पास, ये नंबर से इससे इन्होंने डायरेक्ट कैलकुलेट कर दिया है. तो मोड वैल्यू कितना आ रहा है, इतना आ रहा है ठीक है. ये फॉर्मूला आप मेमोराइज कर लीजिएगा, दिस इज इम्पोर्टेंट. ओके नाउ वी विल सी फॉर द मीडियन. तो आपको मीन का निकालना आ गया ग्रुप डेटा, सी सिंपल के सिंपल डिस्क्रीट डेटा है उसके लिए मीन मीडियन मोड तो बहुत सिंपल है. यूपीएससी पूछता है ग्रुप डेटा के लिए, ग्रुप डेटा के लिए मोड मीडियन पूछा नहीं है, मीडियन दे में आस्क. नाउ वी विल सॉल्व द मीडियन वाला थिंग. Okay, calculating the median for the group data, simple, ये आपका data है, इतना इतना frequency है. Now you see what is the formula, formula ये है, again वो lower limit, जैसे हमने देखा था mode में, again वो, और ये W again width है, और उसमें ये कुछ इन्होंने किस number को multiply किया, पहले तो visualize करो कि इसका meaning क्या है, median for the group data. अभी अपने मोड में देखा, मोड में तो क्लियर था कि जहां भी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है उसी वाले क्लास इंटरवल में कोई एक वैल्यू चाहिए आपको. लेकिन मीडियन में क्या होगा, मीडियन में तो फ्रीक्वेंसी से मतलब नहीं है. सो सपोज आई एम जस्ट प्लॉटिंग द नंबर्स हियर, ये यू नो विड्थ ऑफ द बार से कॉलोनी चाहिए, मेरा गणित कुछ गड़बड़ जाता है, बट ऑलवेज यू हैव टू अज्यूम दैट दिस विड्थ इज ऑलवेज इक्वल. ओके So this way, okay. Now,
सपोज आपको मीडियन निकालने के लिए आपको बीच वाला नंबर चाहिए, तो कैन यू सी बीच वाला नंबर का मतलब क्या है? कुछ कुछ फ्रीक्वेंसी जो आपकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है उसका, यानी उसको बाय टू करना पड़ेगा। चलिए फॉर एग्जांपल ये नंबर 10 है, 20, 30, 10, तो कितना हो गया, और ये ओके 90, और इसको मैं ऐसा कर लेता हूँ, इसको ऐसा कर लेते हैं, सो ये और क्लियर हो जाएगा। नाउ अकॉर्डिंग टू मी दिस सम इज 100, ओके। सो आपको इफ सो अब आपको मीडियन निकालना है, तो आपको पता है कि कुछ कुछ आई एम लुकिंग फॉर द टोटल फ्रीक्वेंसी हो गया, टोटल फ्रीक्वेंसी हो गया इसका 100, तो आपको 50th नंबर पे कुछ देखना है, ओके। सो व्हाट यू विल डू, 10 तक तो ठीक है, 30 हो गया, तो कोई नंबर कुछ कुछ यहाँ पे कहीं लाइक करेगा, बिकॉज टोटल यहाँ तक टोटल आपने 60 एलिमेंट कवर कर लिए, तो आपको कुछ कुछ बीच वाला कुछ एलिमेंट को देखना है। तो ये आपका जैसे ये इस तरीके से आप क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी देखते हो। उसका फॉर्मूला क्या है वो मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। दिस इज द फॉर्मूला, लोअर LN क्या है, अपने एक बार आइडेंटिफाई कर लिया कौन से क्लास इंटरवल में लाइक करेगा, उसकी आप लोअर लिमिट ले लो, इसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। LN इन्होंने क्या मेंशन किया है, लोअर लिमिट ऑफ द मीडियन क्लास इंटरवल, मीडियन क्लास इंटरवल आप कैसे आइडेंटिफाई करते हो, टोटल फ्रीक्वेंसी बाई टू से, ओके। एन बाई टू, एन बाई टू में भी आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, यानी ये सिंपल इंडिकेट करता है आपका टोटल कितना नंबर ऑफ एलिमेंट्स है उसके बाय टू करके, ओके। यहाँ पे एफ को आपको थोड़ा ध्यान रखना है, एफ का क्या मतलब है, सम ऑफ ऑल क्लास फ्रीक्वेंसीज अप टू बट नॉट इंक्लूडिंग द मीडियन क्लास, यानी अभी हमने देखा था ना उस ग्राफ में, पहले वाले ग्राफ में जो जहां भी आया था, सो इसमें मुझे यहाँ पे 10 था, उसमें 20 था, तो हियर एफ बोल भी कि, और ये मेरा दिस इज माई मीडियन इंटरवल, ओके आई न्यू कि मेरा मीडियन समवेयर यहां पे लाई करेगा, सो एफ हियर वुड बी 10 प्लस 20, यानी उससे पहले वाले क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी को आप ऐड कर लीजिए, 10 और 20 को ऐड कर लीजिए, ओके। आपको इसकी फ्रीक्वेंसी को ऐड नहीं करना है जिस क्लास इंटरवल में मीडियन लाई कर रहा है, दैट इज व्हाट दे आर द सम ऑफ ऑल क्लास फ्रीक्वेंसी अप टू बट नॉट इंक्लूडिंग द मीडियन क्लास, ओके। एफएम ये क्या नंबर है, ये आपको सिंपल जिस क्लास इंटरवल में आपका वैल्यू लाई कर रहा था मीडियन उसकी फ्रीक्वेंसी, फॉर एग्जांपल हमारे केस में 30 हो गया, बस ये नंबर पुट कीजिए, ये आपका आंसर आ जाएगा, ओके। दैट से इन्होंने क्या किया है, एक मिनट देख लेते हैं 3.8 कहां पर है, वी यूज इक्वेशन 3, ओके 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 okay, इसमें देखिए, ओके okay, इसको देखते हैं, इसको इसमें आप देख लो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हो गया 600, तो आप बताइए वो क्लास कहाँ पे लाई करना चाहिए, वो 300 वाले पे लाई करना चाहिए ना, इनफैक्ट ये इवन है, तो आप 600 प्लस 1 बाय 2 करोगे तो किस वाले में लाई करेगा, 78 से 123 कितना हो गया, 1201, तो आपको 90 डिस्टेंस और चलना है, सॉरी 99, तो आपको पता है कि आपकी क्लास मीडियन क्लास इसमें लाइक करेगी, तो आपका एल नॉट कितना हो गया, एल नॉट बाय डिफॉल्ट 1 लाख हो गया, ओके इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देन व्हाट यू हैव टू राइट, आपको क्लास वर्थ निकालनी है, क्लास वर्थ कितना है, सिंपल ओके 1 लाख नहीं है, 100 है, दिस इज 100, क्लास वर्थ कितना हो गया, 50 मान लेते हैं, 49.99 50 हो गया, ठीक है। उसके बाद थी मैं यहाँ पे 50 लिख रहा हूँ, लेकिन आपको एग्जाम में 49.99 लिखना है, ओके आई फील कंफर्टेबल विद दी नंबर, ओके। नाउ अब आपको यहाँ पे निकालना था, तो सबसे पहले नीचे क्या होता था, जो पर्टिकुलर क्लास इंटरवल है मीडियम क्लास इंटरवल उसकी फ्रीक्वेंसी, उसमें कितने एलिमेंट लाइक कर रहे हैं, 187, ओके। यहाँ पे आप टोटल फ्रीक्वेंसी बाय टू करते थे, यानी 600 प्लस 1 बाय 2 करोगे,
माइनस क्या करोगे, उससे पहले जितनी भी क्लास वैकेंसीज हैं उनको आप माइनस कर दोगे, यानी हमारे केस में 201. तो दिस शुड बी योर आंसर. लेट्स सी इन्होंने कुछ अलग किया है क्या. टू जीरो टू क्यों आ रहा है इनका, I made some calculation mistake or what. 78 there should be 2. Okay, f plus 1. Okay, sorry, हाँ यहाँ पे f plus 1 होता है. This again is f plus 1. Okay, so 202. ये ठीक है, ये ठीक है, 187 ठीक है, ये 50 ठीक है, ये 100 ठीक है. Okay, this is fine. So, ये क्वेश्चन कभी पूछा नहीं यूपीएससी ने, बट यस मोड वाला पूछा है तो मीडियम दे में आस्क एनी टाइम. आपको यानी याद रखना है सिंपल, मैं आपको दोबारा रिवाइज करा दे रहा हूँ. क्या करना है आपको, पहले जो भी डेटा दिया हुआ है उसकी टोटल फ्रीक्वेंसी को बाई टू करो, उससे आपका क्यूमुलेटिव यानी आपकी जो मीडियम है वो कहाँ लाई करेगा, वो आपको क्लास इंटरवल मिल जाएगा. उससे आपने एक बार क्लास इंटरवल आइडेंटिफाई किया, वन दी आइडेंटिफाई द क्लास इंटरवल राइट, उसका लोअर लिमिट लो ठीक है. फिर क्लास विड्थ निकालिए, क्लास विड्थ को आप किससे मल्टीप्लाई करोगे, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बाय 2, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बाय 2 माइनस पहले वाले जितने फ्रीक्वेंसी है उसको, और डिवाइड कर दीजिए क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी से. आप एक दो बार प्रैक्टिस करोगे ये फॉर्मूला, वेरी वेरी कंफर्टेबल दिस फॉर्मूला, कुछ नहीं है इसमें. ओके, ये मैंने दो प्रैक्टिस प्रॉब्लम दी आपके लिए, इसमें आपको मीन निकालना है. ये डेटा है राइट, इसमें आप कैसे करोगे बताइए. इसका मीन निकालोगे, 11 हो गया, 14, 17, 20, और इसकी फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर दोगे. ओके, ये हो गया मिड पॉइंट, वी कॉल इट मिड पॉइंट. फ्रीक्वेंसी से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो या इसको प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट कर सकते हो. प्रोबेबिलिटी में कैसे कन्वर्ट करते हैं बताइए, 4 अपॉन 50 इसका हो गया, 12 अपॉन 50 हो गया, 20 अपॉन 50 हो गया. ओके, सिमिलरली मीडियन एंड मोड निकालना है डेटा का. ओके ओके, वन थिंग आपको याद रखना है कि कभी कभी थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है. क्या मिस्टेक होता है, अब जैसे मान लीजिए आपको मोड निकालना है इस डेटा का, ग्रुप डेटा का मोड निकालना है, तो आपको सिमिलरली आपको दिख रहा है कि सीधे दिख रहा है ना कि ये आपका मोड वाला क्लास इंटरवल होगा क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है. सो इन दैट केस योर एल नॉट विल बी ओके, इफ आई हैव टू राइट द मोड, इसका मोड वैल्यू तो डायरेक्टली मैं कैसे लिखूंगा. व्हाट आई विल डू, मोड वैल्यू क्या रखूंगा, सबसे पहले क्लास इंटरवल आइडेंटिफाई किया ये लाए, उसकी लोअर लिमिट कितना हो गया, 11 हो गया. ओके, देन d1 प्लस ओचे, d1 मेरा कितना हो गया इन दोनों टिफ के बीच में, 6, इधर d1 में दोबारा लिखा, इधर कितना हो गया 2 इंटू क्लास विड्थ कितना है, क्लास विड्थ 10 हो गया. ओके, दिस इज द मोड वैल्यू. अब मुझे मीडियम, इसी डेटा का मीडियम निकालना है. नाउ आई एम कैलकुलेटिंग मीडियम. तो मीडियम के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले टोटल फ्रीक्वेंसी ऐड करनी पड़ेगी, दैट इज कितना हो गया 20, 32, 50 हो गया. ओके, सो आई नो कि मेरा क्लास किस कहाँ पे लाई करेगा, मिड पे, 25 पे. तो 25 का मतलब ये कितना हो गया, 22 हो गया, तो माय क्लास मीडियम क्लास इंटरवल ये अलाउ होगा. आप ध्यान रखिएगा कि व्हेन यू कैलकुलेट मीडियन एंड मोड तो आपके क्लास इंटरवल चेंज हो सकते हैं. जनरली क्वेश्चंस में इस तरह के डिजाइन होते हैं कि आपको एक ही क्लास इंटरवल में मीडियन एंड मोड निकल रहा है, बट इट इज नॉट ऑलवेज द केस. तो इसका आप मीडियन वैल्यू बताइए क्या होगा. मीडियन आप लिखोगे 21 हो गया आपका, इसका लोअर लिमिट प्लस विड्थ कितना हो गया, विड्थ 10 हो गया. ओके, नीचे आप कैसे डिवाइड करते हो, फ्रीक्वेंसी कितना है इसका, क्लास विड्थ का 12, ऊपर क्या लिखते हो आप, टोटल क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी प्लस बाय 2 यानी 51 बाय 2 माइनस व्हाट, माइनस उससे पहले का जितना फ्रीक्वेंसी है उस 8 प्लस 12 23, उसको आपको 1 ऐड करना पड़ेगा बिकॉज यू राइट f प्लस 1. जो भी वैल्यू आएगा that will be the answer. So, एक बार आपको फॉर्मूलेज वगैरह पता है तो it will be very very simple. यहाँ पे कुछ नहीं है, अलग अलग रिप्रेजेंटेशन होते हैं अलग बुक में. एच इज इक्वल टू आपका जो डब्ल्यू था वही एच है यहाँ पे. फ्रीक्वेंसी क्या है आपका, मीडियम क्लास इंटरवल का जो भी फ्रीक्वेंसी है, इन अवर केस 12, एन बाई 2 क्या हो गया,
क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बाय 2 सीएफ क्या हो गया उससे पहले का फ्रीक्वेंसी ओके सिमिलरली ये आपका मोड हो गया ओके नाउ वी विल सी जैसे ये टर्म्स आपको पता होना चाहिए रैंडम सैंपलिंग मैंने आपको बता दिया है इंडिपेंडेंटली हर एक एलिमेंट के सेलेक्ट होने की प्रॉबिलिटी इक्वल है और एवरी एलिमेंट कैन बी सेलेक्टेड इंडिपेंडेंटली म्यूचुअल एक्सक्लूसिव आपके साथ डिस्कस हो गया है यानी दोनों अलग अलग है प्रॉबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू जीरो इंडिपेंडेंट टू थिंग्स आर इंडिपेंडेंट ये मैंने दूसरे फाउंडेशन लेक्चर में डिस्कस किया था यानी ए का बी से कोई फर्क नहीं पड़ता तो इफ दिस इज द केस देन आई विल कॉल इट इंडिपेंडेंट अदरवाइज जनरली आप कैसे लिखते हो इसकी वैल्यू कैसे लिखते हो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए गिवन बी को यू आइडेंटिफाई द वैल्यू दिस वे प्रोबेबिलिटी ऑफ बी ओके दिस इज द फार्मूला और यदि ये चीज इंडिपेंडेंट है तो for example a and b are independent so what you can do that indirectly means this thing is equal to this so aap isko aur isko equate kar dijiye from that you will get probability of a intersection is equal to probability of b into probability of b okay and collectively adjusted bata diya for example x ki value hai 1 2 3 4 5 उसके लिए प्रोबेबिलिटी है 0.1 0.3 0.3 0.2 0.1 सारे के सारे जब भी प्रोबेबिलिटी इक्वल टू 1 होता है वो कलेक्टिव एडजस्टिव हो सकता है मार्जिन प्रोबेबिलिटी जन प्रोबेबिलिटी ये हम देखेंगे कंडीशनल प्रोबेबिलिटी हो गया पॉपुलेशन सैंपल हो गया यू नो व्हाट इज पैरामीटर पॉपुलेशन के कितने पैरामीटर यूज करते हैं सैंपल के लिए आप स्टैटिस्टिक्स यूज करते हो इफ टू इवेंट्स आर mutually exclusive can they be independent okay this thing is important if two events are mutually exclusive can they be independent but what I mean to say for example a coin hai coin mein ek head hai aur ek tail hai if head aa raha hai to tail nahi aayega you know kabhi aisa nahi ho sakta head aur tail so head and tail are mutually exclusive in I am talking about for a single trial ek kisi trial mein head aur tail hamesha mutually exclusive honge तो इंडायरेक्टली मैं क्या बोल सकता हूँ कि ए हेड और टेल आने की प्रोबेबिलिटी जीरो है या इस तरह भी लिख सकता हूँ राइट बट आर दे इंडिपेंडेंट सी एक पर्टिकुलर ट्रायल में जो आपने टॉस किया है उसमें भी हेड आया है तो टेल नहीं आएगा और टेल आए तो हेड नहीं आएगा तो इंडायरेक्टली ये मतलब है ना कि हेड टेल पे डिपेंड है और टेल हेड पे डिपेंड है सो इफ थिंग्स आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव दे कैन नॉट बी इंडिपेंडेंट बट लेकिन हम लोग तो जनरली पढ़ते हैं कि टॉसिंग ऑफ द कॉइन वाज इंडिपेंडेंट व्हाट इट मीन वो एक अलग उसका क्या मतलब आप उसको इस तरह समझो यदि मैं तीन बार टॉस कर आई एम डूइंग द यू नो टॉसिंग द कॉइन नंबर ऑफ टाइम्स पहले टाइम में मान लीजिए मेरा हेड आया तो नेक्स्ट टाइम में क्या आएगा उस पे दोनों के आने की प्रोबेबिलिटी इक्वल हैड और टेल दोनों की दिस थिंग इज कॉल्ड इंडिपेंडेंट यानी पहले ट्रायल से सेकंड ट्रायल के रिजल्ट पे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा The concept of independent, but in one toss, in one trial, head and tail are dependent. ये आपको थोड़ा सा समझना होगा, okay? OJIF अगर आपके साथ discuss हो गया है, OJIF क्या होता है? Cumulative frequency distribution ये सब discuss हो गया है, histogram भी हो गया है. ये आप देख लीजिएगा, ये general relation hold करती है. 3 median is equal to mode plus 2 mean होता है, okay? More or less, not very important, but okay. Now we will see some problems on probability. The odd against student X solving a problem is are 8-6, and odd in favor solving the problem are okay. Odd against. See now they are saying odd against. And in bar that is. 8/6 and how you convert it into the probability form 8+6 okay similarly probability that y will solve the problem is the probability kya 14/14+16 that is 14/16
30. Okay, what is the chance that the problem will be solved if they both try independently of each other? Okay, now just see the numbers. Ye thoda sa isko, give me one second. Okay, this is dash. Okay, so can you write probability of x is equal to probability of 6 upon 14 ho jayega, and the probability that x will solve the problem and the probability that y will not be able to solve the problem, ye kitna ho jayega, 16 upon 30. Aapke paas 4 probabilities hoge. To pucha hai aapse, question kya pucha hai, what is the chance that the problem will be solved if they both try independently of each other? Batai, how you will do it? Okay. It's a simple problem. Isn't it? I've given you the numbers, everything. I've also collected the answer after. But see, आपको इतना जानना है, इसमें दो केसेस होंगे. What is the chance the problem will get solved? Problem कब सॉल्व हो जाएगी? या तो x ने सॉल्व कर दिया और y नहीं सॉल्व कर पाया, तब भी एक चांस है. भाई द प्रॉब्लम x ने सॉल्व कर दिया और y नहीं कर पाया, फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ता, यस फिर भी प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई. या y ने सॉल्व कर दिया या सॉरी x ने नहीं कर पाया, यानी दोनों ही कंडीशन में प्रॉब्लम सॉल्व हो गया. तो आप यू नो द नंबर्स, आप इसको चेक कर लोगे. ओके, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट नन ऑफ देम इज एबल टू सॉल्व द प्रॉब्लम? नन ऑफ देम वाला क्या मतलब? 1 माइनस ऑल वाला केस ले सकते हो आप. तो इट्स ये भी सिंपल होता है. आई वुड रिकमेंड कि यू ट्राई द सेकंड पार्ट एट योर ओन. और आंसर है पीछे, आई हैव कोलेक्टेड इन दिस पीडीएफ, सो दिस विल हेल्प यू. बट लेकिन ऑड कैसे बनाते हैं सर, कॉम्प्लीमेंट्री प्रोबेबिलिटी कैसे बनाते हैं? दिस इज द वे. ओके, नाउ व्हाट वी विल डू, प्रैक्टिस दिस प्रॉब्लम. बी दिस सिंपल, इसमें कुछ नहीं है. ओके, ऐसा करते हैं, ये आप देख लीजिए. Whenever things are independent, then क्या होता है? ये तो हम लोग डिस्कस कर ही चुके हैं. ये होता है, ओके, मान लीजिए तीन ए बी सी है, तब भी ये चीज होल्ड करेगा. ए इंटू बी इंटू सी, यदि इसे कॉम्प्लीमेंट है तब भी होल्ड करेगा. ओके, दिस थिंग यू हैव टू अंडरस्टैंड. ओके, और ये तो आपने देख ही लिया, दिस इज अ यूनिवर्सल फॉर्मूला. ओके, दूसरा चीज आप क्या देख सकते हो, यदि आपको यूनियन कैलकुलेट करना है, ए यूनियन बी यूनियन सी, तो सिंपल क्या है, ए प्लस बी प्लस सी. ओके, यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना, दिस थिंग ये माइनस में जाता है, दिस थिंग और ये, इस तीनों का इंटरसेक्शन ये प्लस होता है. तो ये फॉर्मूला आप ड्राइव भी कर सकते हो, लेकिन एग्जाम में ड्राइव करने का टाइम नहीं मिलेगा, तो डेरिवेशन में टाइम था नहीं, तो दिस इज द वे. थोड़ा दिमाग में होना चाहिए कि इस तरह निकलते हैं. ओके, ये भी आप देख लीजिएगा, सिंपल एक वेन डायग्राम बना के कि वेदर दिस थिंग होल्ड्स और नॉट. सिंपल क्या है, एक्स और वाई का ये यूनियन, क्या एक्स और वाई के है कि नहीं है. तो आप इधर इट कैन बी यस और नो, जो भी आप आंसर वेरीफाई कीजिए. वेरी सिंपल क्वेश्चन. ओके, नाउ दिस वाज द यूपीएससी क्वेश्चन रिलेटेड टू कंटिंजेंसी टेबल. Okay, I will tell you what is contingency table, and we will discuss one problem on contingency table. So I think उससे आपको थोड़ा confidence boost up होना चाहिए. Okay, पहले contingency table होता क्या है, पहले आप ये देखो, simple, कुछ नहीं. मान लीजिए male है and female, right? Some are graduate and undergraduate. ये नंबर फॉर एग्जाम्पल 30 है, 70, 80, 40, टोटल सम कितना हो गया, 100, 120, तो टोटल कितना हो गया, 220,
ये 110, ये 110, ओके चलिए सी। तो इसको पहले तो आपको टेबल को पढ़ना करना चाहिए। ये नंबर क्या इंडिकेट करता है, 30 कि नंबर ऑफ पीपल हु आर ग्रेजुएट एज वेल एज मेल। अब मुझसे कोई पूछता है व्हाट आर द नंबर ऑफ मेल्स, 100 है, नंबर ऑफ फीमेल 120 है, ग्रेजुएट कितने हैं, 110 है, अंडर ग्रेजुएट भी 110 है, ओके। अब उसमें से कोई मुझे पूछता है कि अंडर ग्रेजुएट एंड फीमेल दोनों चीज क्या है, इतना 40 है। सो हाउ आई विल इंडिकेट दिस थिंग, फीमेल भी है और ग्रेजुएट दैट इज 40। सिमिलरली दे आर मेल एज वेल एज अंडर ग्रेजुएट दैट इज योर 70, ओके। एक चीज तो आपको ये बताना चाहिए, दूसरा ये आपका यूनिवर्सल वैल्यू हो गया, यूनिवर्सल दैट का वैल्यू, ओके। इफ समबडी आस्क्स मी व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ मेल, तो व्हाट आई विल राइट, 100 अपॉन 220, यस दैट्स करेक्ट, क्योंकि पॉपुलेशन 220 पॉपुलेशन है, उसमें से 100 पे फुली मेल है, 120 फीमेल है, ओके। सिमिलरली प्रोबेबिलिटी ऑफ फीमेल इज 120 अपॉन 220, दैट इज योर प्रोबेबिलिटी ऑफ फीमेल, ओके। वन मोर थिंग व्हिच यू हैव टू रिमेंबर, now suppose somebody asks me, I have to have some space, isko aisa karte hain, okay, now somebody asks me this number, probability of being male provided that he is graduate, to isko aap kaise likhoge, condition probability jaise humne dekha tha, isko aap kaise expand karte ho, probability of graduate अपॉन प्रोबेबिलिटी मेल इंटरसेक्शन ग्रेजुएट। तो ग्रेजुएट कितने लोग हैं, 110, और उसमें से मेल एंड ग्रेजुएट दोनों जो है इंटरसेक्शन वाले कितने हैं, 30। तो कैन आई राइट दिस नंबर एज 30 अपॉन 110, ओके। सिमिलरली आप कोई भी इस तरह कोई भी कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल इफ समबडी आस्क्स यू अंडर ग्रेजुएट फीमेल, तो आप क्या लिखोगे, नीचे क्या है, यानी इसको आप फर्दर कैसे एक्सपेंड कर सकते हो, प्रोबेबिलिटी ऑफ अंडर ग्रेजुएट इंटरसेक्शन फीमेल, प्रोबेबिलिटी ऑफ फीमेल इज इक्वल टू, ओके, प्रोबेबिलिटी ऑफ फीमेल इज हाउ मच, 120, इसको मैं फर्दर लिख सकता हूं 120, और अंडर ग्रेजुएट इंटरसेक्शन फीमेल इज 40, ओके। तो बस इतना ही है, इसी तरह के क्वेश्चन बनते हैं कंटिन्यूसी टेल में, आपको टेबल देख के ये सब बताना होता है, और द मोर यू विल प्रैक्टिस उस पर बेस करोगे तो क्वेश्चंस को भी आप इसमें कन्वर्ट कर सकते हो कंटिंजेंसी टेबल में, दैट वी विल सी हाउ टू कन्वर्ट क्वेश्चन रिलेटेड टू बेस थ्योरम इनटू प्रोबेबिलिटी कंटिंजेंसी टेबल। सो लेट नाउ लेट अस टेक यूपीएससी क्वेश्चन, व्हिच यूपीएससी आस्क्ड इन 2000, दिस क्वेश्चन केम इन 2014, ओके, व्हाट इज द क्वेश्चन, what they are saying is study is conducted on 200 residents of a colony between age of 36 and 50 and of 200 residents of the same colony who are over 50, age of 50 years to determine whether the source of the daily news is from newspaper or otherwise. yani simple ab tak kya hai ki 200 residents hai is age ke beech mein 36 and 50 aur ek dusra sample aapka 50 se upar, to what and to determine, you know, to determine what, that whether there is daily news sources from newspaper or otherwise. Okay, then what they are saying, of the 200 residents who were between the age of 36 and 50, 82 got their news from newspaper, and 200 residents who were over the age of 50, 104 got their news primarily from newspaper. Okay, ye data diya hai, pehle hum iska karte hain, isko plot kar lete hain. What we will do, ओके दिस वे यहाँ पे इसको प्लॉट करते हैं, लेट्स प्लॉट इट हियर, ओके, थर्टी सिक्स एंड फिफ्टी, 36 एंड 50, एक एग्जांपल ये है और एक 50 प्लस एक वन दूसरा सैंपल ये है, सम आर गेटिंग देयर
news from newspaper, and second one I'm writing otherwise. Okay, 36 and 58 mein kitne resident hai? 200. It is given the question, and 50 plus 200 hai. Okay, that's good. So iska matlab total to aapke 400 honge. Okay, ye 400 ho gaya. Okay, then what they are saying, of the 200 resident between the age of 36 and 50, okay, 82 got their news primarily from newspaper. ओके यदि 82 है तो हम बाय डिफॉल्ट बोल सकते हैं कितना होना चाहिए 118 होना चाहिए क्योंकि ये 200 होना ही पड़ेगा. ओके सेकंड ऑफ द 200 रेजिडेंट हु वर ओवर 50 यू नो 50 गॉट 104 गॉट देयर न्यूज़ फ्रॉम न्यूज़पेपर. ओके इस वाले क्लास में से 104 तो कितना हो गया 96 हो गया. ओके Now if somebody asks me कि newspapers कितने लोग पढ़ते हैं तो I can directly say ना भाई 82 और 104 को ऐड कर दो तो ये हो जाएगा 186 और इधर 118 and 96 को ऐड कर दो. ओके हाउ मच इट विल बी ये हो जाएगा 214 थोड़ा सा राइटिंग 214. ओके के 214 ये हो गया. नाउ लेट्स सी नंबर. ये थोड़ा सा ब्लड हो रहा है यहाँ पे लेकिन व्हाट आई विल डू आई विल राइट इट टू दिस वे 214. ओके नोट डाउन ठीक है अब कैसे. ओके एनीवे If a resident is selected at random, what is the probability? Okay, अब ये आपको मालूम पूरी population में 400 residents हैं, उसमें से आपने एक randomly select किया, तो what is the probability that got news primarily from newspaper? Simple इसे यदि question क्या हो सकता है? भाई 186 people हैं जो कि newspaper वाले हैं, तो probability क्या होगी? 186 upon 400 हो गया पहले part का. See लोग क्या sometimes people make mistake. What they write? 186 upon 200 नहीं भाई आपने जो एलिमेंट सेलेक्ट किया है वो पूरी पॉपुलेशन में से किया है. सो यानी नंबर ऑफ टोटल सैंपल इस पे कितना है आपका 400 का, उसमें से कितने फेवरेबल है 186 है. सो दिस इज सेकंड. ओके नाउ वी विल सी दिस वन सेकंड पार्ट व्हाट दे आर सेइंग गॉट न्यूज प्राइमरी फ्रॉम न्यूज़पेपर एंड इज ओवर 50 इयर्स ओल्ड. Got news primarily from newspaper and is over 50 years old. And use kiya hai. Dono condition honi chahiye. That means 104 they are talking about. So how much it is 104 upon 400. Again, very simple part question. Okay, now we'll see what is the next part they are saying. Got news primarily from newspaper. Or is over 50 years old. Now they are using the word or. यानी दोनों चीज़ होते हैं. So got news primarily from newspaper. तो newspaper से कितने लोग को news मिल रहा है? 186. क्योंकि ये भी है, right? Or is 50 years old. तो ये और भाई 50 years वाले में कितने हैं? 104 and 96 हैं. लेकिन वो 104 दोनों में overlap हो रहा है. So you will take only 96. अब ठीक आपको इस तरह भी लिख सकते हैं. नहीं फर्स्ट तो पहले तो मैं ये काम हो गया. अदरवाइज दूसरा तरीका इसको समटाइम स्टूडेंट गेट कंफ्यूज के वो क्या करते हैं आप इस तरह भी ले सकते हो. उसको मैं लिखूं प्रोबेबिलिटी ऑफ न्यूज़पेपर राइट न्यूज़पेपर प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ 50 प्लस ओल्ड माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ न्यूज़पेपर इंटरसेक्शन 50 प्लस ओल्ड. ओके क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में क्या डिमांड है? क्वेश्चन में पूछ रहा है कि और इज ओवर, तो इसका मतलब और का मतलब क्या होता है? ये होता है ना न्यूज़पेपर यूनियन 50 प्लस ओल्ड. तो यूनियन को आप किस तरह एक्सपेंड करते हो? प्रोबेबिलिटी ऑफ न्यूज दिस थिंग, प्रोबेबिलिटी ऑफ 50 प्लस दिस थिंग और माइनस उसमें. तो इनडायरेक्टली जब आप इसको एक्सपेंड करोगे तो क्या मिलेगा? न्यूज़पेपर कितना है 186 अपॉन 400, 50 वाला कितना है
50 वाला इज 200 अपॉन 400 और दोनों का इंटरसेक्शन कितना है माइनस 104. आप इस तरह भी कर सकते थे, नहीं तो आपने डायरेक्ट ही कर दिया है. डायरेक्ट क्या किया है भाई, 186 ले लिया आपने न्यूज पेपर वाले और इसके ले लो 50 प्लस वाले तो 96. आप देखो ना 200 माइनस 104 ये भी 96 ही आता है और इस पूरे टर्म्स को आपको डिवाइड करना पड़ेगा 400 से टू गेट द आंसर. ओके सो दिस इज द बेसिक, कैन यू सी क्वेश्चंस आर वेरी सिंपल, बस आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए. नाउ लेट्स सी व्हाट इज द नेक्स्ट पार्ट. सपोज दैट टू रेजिडेंट्स आर सिलेक्टेड, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट बोथ ऑफ got news from the, okay, two residents are selected, what is the probability that both got news family from newspaper. Okay, so now what you have to do, out of 400 people you are selecting two people. So how it can be done, selecting 400 people you are selecting two people and what is your favorable outcome? भाई 186 है लोग, उसमें से दो लोग मिलेंगे. ठीक है, तो ये एक तो ये तरीका है इसको सॉल्व करने का. दूसरा आप क्या कर सकते हो, सिंपल आपने पहले में से 400 में से एक आदमी सेलेक्ट किया तो उसके सेलेक्ट करने के चांस कितने हुए, कि ओके ये आपने सेलेक्ट कर लिया. फिर आपने दूसरा सेलेक्ट किया तो आपका पॉपुलेशन कितने का बचा, 399 का. उसमें से कितने फेवरेबल हैं, 185 हैं. ये वाला एक्सप्रेशन और ये वाला एक्सप्रेशन दोनों का वैल्यू सेम आएगा, यू कैन कैलकुलेट इधर. ओके सो आई हैव डिस्कस, दिस इज द ओनली कंटिजेंसी क्वेश्चन, टेबल क्वेश्चन विद द यूपीएससी टास्क. सो बट यू हैव टू प्रैक्टिस मोर प्रॉब्लम्स व्हिच आई विल डू इन द रेगुलर क्लासेस. दिस इज जस्ट द फाउंडेशन कोर्स, फाउंडेशन क्लास वाला थिंग, सो आई एम नॉट डिस्कसिंग. ओके ये प्रॉब्लम है, ये आप डिस्कस करते थे सेम. आई रिकमेंड यू टू गो थ्रू द प्रॉब्लम. इसका सॉल्यूशन है, सिंपल प्रॉब्लम है. ओके फिर ये कुछ बेसिक क्वेश्चन है प्रॉबिलिटीज के, यू नो जिनको बिल्कुल बेसिक से करना है तो दे कैन गो थ्रू दिस क्वेश्चन. बहुत सिंपल सिंपल, ए हैड कर्टेन थ्री रेड फोर ब्लू एंड ए, इफ ए वन टिकट इज सेलेक्टेड एट रैंडम व्हाट इज द प्रॉबिलिटी दैट इट इज रेड. ओके भाई तो टोटल कितने हैं, 4, 3, 7, 5, 12 12 हैं टोटल और फेवरेबल कितना है, 3 वाला है तो 3/12 इनका आंसर कितना रहा है, 3/12 आना चाहिए. ठीक है, इस तरह यू विल सीधी क्वेश्चन, इसका सॉल्यूशन आप देख लीजिएगा. ओके सिमिलरली एक डाइस है, सिक्स साइडेड डाइस, थ्रोइंग 1 और 2. ओके सो ये दिस इज द सैंपल स्पेस, फेवरेबल 2 है राइट. ओके तो देख लीजिएगा, दिस इज नॉट वेरी, इसी तरह ओके सो कंप्लीट वेन डायग्राम है, इसमें नंबर्स लिखे हुए हैं, सेम है. लिस्ट द सेट ऑफ आउटकम फेवरेबल टू इवेंट ए, तो जो भी ए के अंदर जितना भी होगा 15739 होना चाहिए. व्हाट दे हैव डन, बी का आंसर 13579. ओके एक और हम ले लेते हैं, लिस्ट द सेट ऑफ आउटकम फेवरेबल टू इवेंट ए एंड बी, ए एंड बी दोनों होना चाहिए तो इसका मतलब 3 और 9 ज्यादा कहा गया. एफ का आंसर, लेट मी सी व्हाट द एफ आंसर. इस तरह इन्होंने ये यूनिवर्सल सेट है, आप देखिए 44% एरिया बाहर लाइक कर रहा है और इस तरह इसमें लाइक कर रहा है. यदि बी का वैल्यू कितना हो गया, 31 + 12, एक सी टोटल कितना हो गया, 13 + 12. ओके अब ये क्या पूछ रहे हैं, आर दीज टू इवेंट्स, व्हाट इवेंट्स यूजिंग कूपन्स एंड ब्रिंगिंग ए बैग, सी स्टैंड फॉर कूपन, बी स्टैंड फॉर दे आर इंडिपेंडेंट. तो आपको पता है इंडिपेंडेंट वाली कंडीशन क्या होती है, इफ दिस थिंग होल्ड देन सी इनटू, सॉरी क्या कंडीशन होती है, प्रोबेबिलिटी ऑफ सी इनटू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी, इफ दिस थिंग इज होल्डिंग देन थिंग्स आर इंडिपेंडेंट. अब देख लो कुछ चेक करके,
इंटरसेक्शन कितना हो गया 0.12 हो गया, प्रोबेबिलिटी ऑफ सी कितना है, प्रोबेबिलिटी ऑफ सी कितना हो गया 0.25, ओके प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कितना हो गया, इन दोनों का सम दैट इज 0.443, राइट, यदि इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन 0.12 इक्वल आ रहा है दे विल बी इंडिपेंडेंट, अदरवाइज नहीं, मेरे ख्याल से कितना आ रहा है आप देख लीजिएगा 25 का आना चाहिए, यस लग रहा है अप्रोक्सीमेटली हो सकता है इन लोग 0.43, तो लेट अस सी इन्होंने क्या किया है, ओके प्रोबेबिलिटी ऑफ 0.12, ओके ये है ठीक है, तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन तो ओके मल्टीप्लिकेशन इतना आ रहा है, तो दिस मींस दे आर नॉट इंडिपेंडेंट, ठीक, कैन यू सी इन्होंने भी कंडीशन यूज किया है, ओके कुछ इन्होंने कंडीशन कंडीशनल प्रोबेबिलिटी वाले टर्म्स यूज किए हैं, वो मैंने आपका दूसरा जो फाउंडेशन लेक्चर है उसमें ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, और सी यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ऑफ सी कंडीशन बी किस तरह देते हैं, इन दोनों का इंटरसेक्शन डिवाइडेड बाई बी, तो आप इस वेन डायग्राम में देखिए कैसे आप निकालोगे, मान लीजिए मुझे सी कंडीशन बी सी गिवन दैट बी, तो आप क्या करना है पहले का इंटरसेक्शन निकाल लीजिए, इंटरसेक्शन कितना है 0.12 है, और बी टोटल कितना है 0.43 है, इतना होना चाहिए, यस इट्स सेम, ओके और नाउ लेट अस सी दिस वन, ये क्या बोल रहा है, ओके कॉम्प्लीमेंट वाले बात बोल रहा है, बी सी कॉम्प्लीमेंट, तो इसमें भी कुछ नहीं है, इसमें भी सिंपल भाई प्रोबेबिलिटी बी इंटरसेक्शन सी कॉम्प्लीमेंट निकाल लो, प्रोबेबिलिटी सी कॉम्प्लीमेंट निकाल लो, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी सी कॉम्प्लीमेंट कितना है, सी कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या है, ये जो सर्कल है जिसको मैंने अभी आउटलाइन किया है इसके बाहर वाला जितना भी एरिया है वो सब हो गया, यानी बाहर का मतलब इफ आई टू मार्क दैट एरिया, तो ये सारा एरिया इसका बाहर वाला सी कॉम्प्लीमेंट हो गया, राइट, और उसका मुझे इंटरसेक्शन देखना है किससे, बी से, तो उसका इंटरसेक्शन कितना होगा, जो भी बी में लाई कर रहा है, तो ये इतना एरिया हो गया आपका बी इंटरसेक्शन सी कॉम्प्लीमेंट, दैट इज हाउ मच 0.31, ओके उसके अलावा सी कॉम्प्लीमेंट कितना होगा, सी के बाहर वाला, सब देख लो ये टोटल 100 होता है और ये टोटल सब कितना है 13 और ये 25, यानी 25% माइनस 100% 75%, ओके सो दिस वे यू कैन कैलकुलेट, सिंपल क्वेश्चन है, तो ये आपका थोड़ा सा बेसिक्स हुआ है, आप इसमें मैंने कुछ और प्रॉब्लम्स थोड़ी है, आप इफ यू गेट टाइम आप इस प्रॉब्लम्स को देखिए, इसमें एक अच्छा प्रॉब्लम है कंडीशनल प्रॉबिलिटी का, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, आई एम नॉट वेरी श्योर यानी कि आपसे होगा, लेकिन दिस प्रॉब्लम आई विल टेक इन द रेगुलर लेक्चर, तो उसमें कंडीशनल प्रॉबिलिटी का हम लोग डिस्कस करेंगे, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन एनी क्वेरी यू कैन प्लीज विजिट ऑन www.rostrum, www.rostrumprep.com, okay, or you may call me on my number 43640, okay, thank you very much. Okay then, if you have any question, please let me know. Thank you very much.